नमस्कार, मैं हूं सुचित्रा और आप देख रहे हैं भारत न्यूज टीवी। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ बड़े खबरों पर। 2020 थोड़ी सी बारिश से हुआ देश की राजधानी दिल्ली का बुरा हाल। जी हां, हम बात कर रहे हैं साउथ दिल्ली, महरौली, बदलपुर रोड, दक्षिणपुरी, देवली मोड़, खानपुर। आज शाम थोड़ी सी बारिश हुई और पूरी रोड लगभग 12 इंच से लेकर 18 इंच से जब्त पानी भर गया। यह वाकई कोई पहली बार नहीं, जब जब बारिश होती है तब तक सड़क में पानी भर जाता है। यहाँ तक जब टीटीसी की बसें रोड पर चलती हैं तो इस बस में पानी भर जाता है। यहाँ तक कि ऑटो में भी पानी भर जाता है। साइड में जो दुकानें हैं उनमें भी पानी भर जाता है, जो कि यह दुकान चालू हालत में है। इस पानी की वजह से दुकानदारों का काफी सारा नुकसान होता है और पानी सड़क पर भर जाने की वजह से ट्रैफिक का भी बुरा हाल हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि ठीक इसी रोड पर 500 मीटर की दूरी पर आईटीबीपी का कैंप है। आईटीबीपी कैंप के गेट पर भी पानी भर जाता है। पानी की जमाव की वजह से संगम विहार, वत्रा हॉस्पिटल, तिगड़ी, दक्षिणपुरी इलाके पर बुरा असर पड़ता है। ठीक इसी रोड पर अंदर मेट्रो का काम चल रहा है। इसमें आप अंदाजा लगा सकते हैं कि देश की राजधानी दिल्ली का बुरा हाल है तो काफी बाकी के राज्यों का क्या हाल होगा बारिश के समय। भारत न्यूज संवाददाता रणवीर कुमार गुप्ता, संगम विहार, दिल्ली। बाकी की खबरों के लिए बने रहे भारत न्यूज टीवी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।